दादी माँ चूल्हा पर खाना पकाती हैं और अपना पुराना साइकिल पकड़ के चली जाती है पानी लेने। फिर जब पानी लेकर घर में वापस आती है तो दादी माँ देखती है उसके घर में खाना के साथ साथ बर्तन भी गायब है। दादी माँ बहुत ही गुस्से से निकल जाती है जिसने खाना चोरी किया है उसको ढूंढने, लेकिन दूर में एक तोता को देख लेती है जो उसका खाना लेकर जा रही है। फिर जब दादी माँ पास में जाकर देखती है तोता अपने मासूम से बच्चों को वहीं खाना खिला रही है। दादी माँ ये देखकर समझ जाती है खाना खुद से ज्यादा इन बेजुबानों को ज्यादा जरूरत है, इसीलिए वहाँ से वापस घर लौटती है। लेकिन तभी एक बहुत बड़ा सांप उन तोताओं की तरफ आने लगता है। दादी माँ जब मुड़ के देखती है तो देर हो चुकी थी। सांप ने 2 बच्चे को मुंह से निगल लिया था। फिर दादी माँ बहुत ही गुस्से में सांप से बिना डरे भिड़ जाती है और सांप का मुंह दोनों हाथों से पकड़कर बीच में से फाड़ देती है। सभी तोताओं का जान बच गया और दादी माँ को एक हाथ में चोट आ गई, लेकिन तोता रोने लगी क्योंकि किसी ने भी लाइक, सब्सक्राइब और प्यारा सा कमेंट